students, welcome to your chemistry classroom, my YouTube channel Learn Chemi. Today we will talk about rate law expression and later on order of reaction, how it is calculated. In the previous lecture you were writing law of mass action. So it was telling that rate of reaction is directly proportional to product of concentration terms with each term raised to the power equal to its stoichiometric coefficients. तो law of mass action के अंदर एक balanced chemical equation में जितने भी number of moles दिए गए हों A, B, जितने भी reactants हों they were raised to the power equal to their number of moles as shown by a balanced chemical equation. तो वो था according to law of mass action, तो हमने rate ऐसे express किया. तो हम किस तरीके से rate of reaction को express करते हैं? It is always expressed as a function of concentration of reactants. देख लीजिए आप, rate it is always expressed as a function of concentration of reactants. ये तो दो reactants हैं तो हमने इनको multiply कर दिया. अगर एक ही होता तो it will be K into concentration of component A. अब देखिए, किसी chemical reaction के अंदर actually में कौन-कौन से reactants involved हैं to bring about the reaction. अब to express rate of reaction as a function of concentration of reactant, क्योंकि हमें इसी लैंग्वेज में बात करनी है, it is essential to measure experimentally the actual dependence of concentration of the reacting species. तो हमें ये पता करना पड़ेगा कि actually किस concentration के ऊपर rate of reaction depend कर रहा है. Right? We have to measure experimentally the actual dependence of concentration of reacting species so that we may come to know कि सही में reaction करने वाली species कौन सी हैं. तो अगर हम एक example लें, मेरे पास एक equation है NO2 plus F2 और ये बन जाता है 2NO2F. Now according to law of mass action, rate किसके बराबर होना था? Rate would be equal to K into concentration of NO2 raised to power 2. 2 moles है तो raised to power 2 into concentration of fluorine raised to power 1. तो ये बनना चाहिए था इसका rate of reaction का equation. But actually this reaction is carried out in two steps, NO2 plus F2, और ये बन जाता है NO2 F plus 1 fluorine. Then this fluorine combines with next जो यहाँ पे free radical fluorine का होगा and it will form NO2 F. अब आप इसका overall देख लीजिए, 2 NO2 plus ये fluorine के साथ ये fluorine cancel plus F2 arrow 2 NO2F. अब इन दोनों में से ये वाला स्टेप स्लो है और ये वाला स्टेप फास्ट है. हम किस स्टेप को ऑर्डर ऑफ रिएक्शन में कंसीडर करते हैं, दैट इज स्लो स्टेप. तो हमारे पास जो रेट ऑफ रिएक्शन आएगा दैट विल बी K into NO2F into NO2 into F2. तो यहां पे भी 1 आया, यहां पे भी 1. देखो यहां एक-एक मोल ही था. तो ये वाली एक्सप्रेशन, this is known as rate law expression. तो rate law expression क्या है? It is the expression showing rate of reaction when the actual concentration of reacting species is represented or is taken into consideration. तो इसका मतलब ये हुआ, जो law of mass action है, it is purely theoretical concept. And rate law expression, it is
एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड लॉ. ओके, इट इज वेरीफाइड एक्सपेरिमेंटली. तो दिस इज एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेप्ट. तो लॉ ऑफ मास एक्शन जस्ट एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन को रिप्रेजेंट करता है कि इसमें कितने नंबर ऑफ मोल्स किस रिएक्टेंट के प्रेजेंट है, बट एक्चुअली कंसेंट्रेशन कितने के ऊपर डिपेंड कर रहा है रेट ऑफ रिएक्शन. एक्चुअल डिपेंडेंस ऑफ कंसेंट्रेशन डिटरमाइंड एक्सपेरिमेंटली. दैट पर्टिकुलर एक्सप्रेशन लिखने में दोनों रेट ही लिखे जाएंगे, बट दिस इज नोन एज रेट लॉ एक्सप्रेशन. तो रेट लॉ एक्सप्रेशन इट इज डिफरेंट फ्रॉम लॉ ऑफ मास एक्शन, बिकॉज इन लॉ ऑफ मास एक्शन रेज टू द पावर जो पावर्स हैं दे आर शोन एज गिवन इन बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, बट इन रेट लॉ एक्सप्रेशन इट इज एक्सप्रेस्ड द वे ऑन विच द एक्चुअल डिपेंडेंस ऑफ कंसेंट्रेशन टर्म्स इज कंसिडर्ड. तो इसको हम कहेंगे रेट लॉ एक्सप्रेशन. तो लॉ ऑफ मास एक्शन थ्योरेटिकल कंसेप्ट रहा और जो रेट लॉ एक्सप्रेशन है दैट इज एक्सपेरिमेंटल. तो इसको अगर मुझे रेट लॉ एक्सप्रेशन को डेफिनेशन में मुझे लेना हो तो आई विल राइट इट इज द एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व्ड मैथमेटिकल एक्सप्रेशन. मैथमेटिकल एक्सप्रेशन विच डिनोट्स द रेट ऑफ अ रिएक्शन. विच डिनोट्स द रेट ऑफ अ रिएक्शन इन टर्म्स ऑफ मोलार कंसेंट्रेशंस ऑफ रिएक्टेंट्स विद ईच टर्म रेज्ड टू द पावर विच मे और मे नॉट बी सेम एज द स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स ऑफ द रिएक्टिंग स्पीशीज of the reacting species in a balanced chemical equation. In a balanced chemical equation. So, definition ko jara dekhiye. It is the experimentally observed. First thing, experimentally observed mathematical expression which denotes the rate of a reaction in terms of what? Molar concentrations of reactants with each term raised to the sum power. Koi no koi power zarur hogi. Raised to the sum power which may or may not. Ho bhi sakti hai? Nahin bhi ho sakti hai. Same as the stoichiometric coefficients of the reacting species in a balanced chemical इक्वेशन राइट. अब देखिए अगर मैं एक जनरल इक्वेशन ले लेती हूं, लेट इट बी ए मोल्स ऑफ ए बी मोल्स ऑफ बी सी मोल्स ऑफ सी एंड इट इज गिविंग द प्रोडक्ट. तो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास एक्शन इट विल बी रेट इक्वल टू के ए रेज टू पावर ए बी रेज टू पावर बी सी रेज टू पावर सी. दिस इज एज given in stoichiometric ratio in a balanced chemical equation A, B, C moles. Okay. But actually, rate depends upon
ऑफ ए, क्यू मोल्स ऑफ बी, आर मोल्स ऑफ सी. तो फिर रेट ला, अकॉर्डिंग टू रेट ला एक्सप्रेशन, रेट क्या बनेगा, रेट ला एक्सप्रेशन क्या बनेगा इसका, इट विल बी के ए रेस टू पार पी, बी रेस टू पार क्यू, सी रेस टू पार आर. नाउ अकॉर्डिंग टू जो आपकी डेफिनेशन लिखी है ए बी सी, अब देखिए ए मे और मे नॉट इक्वल टू पी, बी मे और मे नॉट इक्वल टू क्यू, सी मे और मे नॉट इक्वल टू आर. ये बराबर भी हो सकते हैं और बराबर नहीं भी हो सकते. मैंने जो NO2 वाला पहले एक्सप्रेशन लिखा उसमें दोनों की वैल्यू डिफरेंट है, लेकिन हमेशा ऐसे नहीं होगा, क्योंकि कुछ एक इक्वेशंस हमारे पास ऐसी हैं जैसे लेट इट बी H2Cl2 और ये बन गया 2HCl. अब इसका रेट अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास एक्शन भी यही होगा, H2 into Cl2, और अकॉर्डिंग टू रेट लॉ एक्सप्रेशन वो भी सेम होगा. तो ये मतलब है कि इनकी रेशो एक्सपेरिमेंटल और थ्योरेटिकल जरूरी नहीं है कि हर बार वो चेंज ही होगी, दे मे और मे नॉट बी सेम, लेकिन जो वैल्यू एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड होगी दैट इज कॉल्ड रेट लॉ एक्सप्रेशन. और आगे हम जितना भी काम करेंगे रेट लॉ एक्सप्रेशन के बेस पे ही करेंगे, बिकॉज वी विल टॉक अबाउट ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. और ये जो लॉ ऑफ मास एक्शन है इट ऑलवेज गिव्स मॉलिक्यूलरिटी, मीन्स एक पर्टिकुलर केमिकल इक्वेशन के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व हैं एज अ रिएक्टेंट, क्योंकि हम प्रोडक्ट को कंसिडर नहीं करते हैं. यहां पे डिपेंडेंस किसके ऊपर है, ओनली ऑन द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. तो एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, एक से कम भी हो सकते हैं. तो कितने मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व हैं बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन में, आपने प्लस वन में बैलेंसिंग की है और कहीं कहीं पे तो वो 20 को भी क्रॉस कर जाते हैं, तो दैट इज मॉलिक्यूलरिटी. बट एक्चुअली कितने रिएक्टेंट्स के ऊपर वो डिपेंड कर रहा है, दैट गिव्स रेट लॉ एक्सप्रेशन. और रेट लॉ एक्सप्रेशन की पावर्स को जब आप टोटल करेंगे दैट विल गिव ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. तो आई थिंक रेट लॉ एक्सप्रेशन और लॉ ऑफ मास एक्शन में क्या डिफरेंस होता है अब ये आप लोगों को बिल्कुल क्लियर होगा. नाउ लेट अस टॉक अबाउट ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. नाउ व्हाट इज ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, इट इज द सम ऑफ द पावर्स टू विच द कंसंट्रेशन टर्म्स आर रेज्ड इन द रेट लॉ एक्सप्रेशन टू एक्सप्रेस रेट ऑफ अ रिएक्शन. तो ऑर्डर क्या है, मेरे पास एक जनरल इक्वेशन है लेट इट बी ए मोल्स ऑफ ए, बी मोल्स ऑफ बी, सी मोल्स ऑफ सी, एंड इट इज गिविंग द प्रोडक्ट. ओके, तो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास एक्शन रेट विल बी इक्वल टू के कंसेंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पार ए, बी रेज टू पार बी, सी रेज टू पार सी. And this concept is purely theoretical. Done. Now, experimentally, rate was found to be K A raised to power P, B raised to power Q, C raised to power R. एक्चुअली ये ए के ए मोल्स पे डिपेंड नहीं कर रहा एक्सपेरिमेंटली, इट वॉज डिपेंडिंग अपॉन पी मोल्स ऑफ ए, क्यू मोल्स ऑफ बी एंड आर मोल्स ऑफ सी. तो ऑर्डर किसके बराबर हुआ, सम ऑफ द पावर्स टू विच द कंसेंट्रेशन टर्म्स आर रेज इन अ रेट लॉ एक्सप्रेशन. दिस इज रेट लॉ. अकॉर्डिंग टू रेट लॉ एक्सप्रेशन टू एक्सप्रेस द रेट ऑफ रिएक्शन. तो ऑर्डर किसके बराबर हुआ, P प्लस Q प्लस R. दिस इज द सम टोटल ऑफ एक्सपेरिमेंटली फाइंड कॉफिशियंट्स ऑफ
रिएक्टिंग स्पीशीज एक्सपेरिमेंटली, इट वॉज नॉट डिपेंडिंग अपॉन ए बी एंड सी. और अगर मैं ए बी सी को टोटल करूंगी तो ये क्या देगा, मॉलिकुलरिटी. मैं आगे इसके बारे में भी बात करूंगी मॉलिकुलरिटी के बारे में. यहां जस्ट एक रफ सा आइडिया आपको दे रही हूं कि इसका क्या काम हुआ. फिर यहां से हम हर रिएक्शन की मॉलिकुलरिटी का पता कर सकते हैं. अब देखो ऑर्डर और मॉलिकुलरिटी डिफरेंसेस हम बाद में करेंगे, मुझे सिर्फ पहले इसके बारे में बात करनी है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है. अब देखो ऑर्डर कितने तरह के हो सकते हैं. फर्स्ट ऑर्डर का मतलब जब सम टोटल हमारे पास क्या आ जाएगा, वन, तो इट विल बी के इनटू कंसेंट्रेशन ऑफ ए. अब ए की पावर क्या है, वन, तो ऑर्डर क्या आ गया, वन. फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, N2O5 इट विल गिव N2O4 2NO2 प्लस हाफ ऑक्सीजन, राइट. तो अब इसका रेट किसके बराबर होगा, के इंटू कंसेंट्रेशन ऑफ N2O5. प्रोडक्ट को तो हम कंसीडर ही नहीं करते हैं, तो रेट इंटू के इंटू N2O5, तो ऑर्डर कितना आया, वन. तो इट इज ऑफ फर्स्ट ऑर्डर. ओके, इसी तरीके से सेकंड मैं ले लेती हूं, सेकंड ऑर्डर. अब देखिए सेकंड ऑर्डर मैं दो तरह से लिख सकती हूं. एक ही कंसेंट्रेशन दो बार ली गई हो, और के हमारे पास दो कंपोनेंट आ जाए, एक ए और एक बी. ठीक है, अब देखो जैसे ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, यहां पे जरूरी नहीं कि यही एक इक्वेशन होगी, हमारे पास और भी इक्वेशंस हैं. जैसे हाइड्रोजन परऑक्साइड, ये टूटेगा तो देता है H2O प्लस हाफ O2. तो यहां पे भी देखो ऑर्डर किसके बराबर आएगा, रेट विल बी के इंटू कंसेंट्रेशन ऑफ H2O2. अगेन फर्स्ट ऑर्डर. अब दो तरीके हैं, या तो एक कंपोनेंट है दो बार प्रेजेंट, या फिर दो कंपोनेंट है एक एक बार प्रेजेंट. ठीक है, तो इसमें भी ऑर्डर टू आया, इसका वन प्लस वन, तो ऑर्डर क्या आ गया, टू. ओके, एग्जांपल देखते हैं. मेरे पास है 2NO2 एंड इट विल गिव 2NO प्लस O2. तो अब देखिए रेट किसके बराबर होगा, के NO2 रेज टू पावर 2. तो ऑर्डर कितना आ गया, 2. अब ये एक ही कंपोनेंट था जो दो बार प्रेजेंट था. ठीक है, इसका एक और एग्जांपल मैं ले रही हूं, H2 प्लस I2, और ये बन गया 2HI. रेट किसके बराबर होगा, के इंटू H2 इंटू I2. तो ऑर्डर कितना आ गया, 1 + 1 = 2. अगेन इट इज सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन. ओके, चलिए अब मैं यहां से स्टार्ट कर देती हूं. दिस इज थियोरेटिकल. लेट इट बी थर्ड ऑर्डर. अगेन रेट में भी के एक ही कंपोनेंट तीन बार हो सकता है, या एक कंपोनेंट दो बार और एक कंपोनेंट एक बार, तब भी 2 + 1 = 3. पॉसिबिलिटी ये भी है कि ए बी दो बार हो जाए, तब भी क्या हो गया, 1 + देखो यहां पे हो गया 2 + 1, यहां पे हो गया 1 + 2, और यहां पे तो पहले ही 3 है. ओके, ए बी सी, तो तब क्या आएगा, 1 + 1 + 1, अगेन इट विल बी 3. तो रेट निकालने के थर्ड ऑर्डर तब होगा जब हमारे पास रेज टू द पावर्स का सम टोटल जो है, इट विल कम आउट टू बी 3. देखिए एग्जांपल, NO प्लस O2, हमारे पास है NO प्लस O2, ये बन गया 2NO2. तो रेट के NO रेज टू पावर 2 इंटू ऑक्सीजन, तो ऑर्डर विल बी 2 + 1 = थर्ड ऑर्डर. अब एक कंपोनेंट इसमें दो बार है
और दूसरा कंपोनेंट जो है वो एक बार है. सिमिलरली लेट अस हैव वन मोर एग्जांपल, NO प्लस Cl2. तो ये आ गया 2NOCl, NO प्लस Cl2, तो इट विल बी 2NOCl. तो अगेन रेट विल बी कंसेंट्रेशन ऑफ NO रेज्ड टू पावर 2 इनटू क्लोरीन. तो ऑर्डर कितना आ गया, 2+1=3, राइट. सिमिलरली अगर हम बात करें फोर्थ ऑर्डर की, तो इट विल बी रेट इक्वल टू, या तो एक ही कंपोनेंट चार बार, उसकी पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है, और एक आपके पास आ जाए के इंटू कंपोनेंट 4, या आ जाए के एक कंपोनेंट है तीन बार और दूसरा कंपोनेंट है एक बार, या ऐसा भी हो सकता है दोनों कंपोनेंट आपके पास दो बार आ जाएं. किसी भी तरह का कॉम्बिनेशन हो, आपके पास जो सम टोटल है दैट विल बी इक्वल टू 4. ठीक है, हायर ऑर्डर रिएक्शंस आर वेरी रेयर. क्यों होती हैं, जब हम इसकी थ्योरीज करेंगे, कोलिजन थ्योरी की बात करेंगे, तब मैं वहां पे एक्सप्लेन करूंगी. मैं सिर्फ आपको बता रही हूं, फर्स्ट ऑर्डर जब सम टोटल 1 आया, सेकंड ऑर्डर जब सम टोटल 2 आया, थर्ड ऑर्डर जब सम टोटल 3 आया, फोर्थ ऑर्डर जब सम टोटल हमारे पास 4 आ रहा है. ठीक है, तो ये एग्जांपल्स आप लोग साथ साथ में भी नोट कर पाए होंगे और अच्छे से आपने समझ भी ली होंगी, क्योंकि ऑर्डर बहुत तरह के हैं. ये हमने 4 टाइप्स के ऑर्डर्स कर लिए. ओके, अब हमारे पास ये तो सिंपल था ना, फर्स्ट ऑर्डर, सेकंड ऑर्डर, थर्ड ऑर्डर. अब मेरे पास थोड़े से अलग ऑर्डर की रिएक्शंस हैं. ठीक है, देखें कौन कौन सी. मैं एक हल्की सी समरी सी बनाती हूं इधर. फर्स्ट ऑर्डर, सेकंड ऑर्डर, थर्ड ऑर्डर, ठीक है, फोर्थ तक आपने कर लिया. अब मेरे पास है फ्रैक्शनल ऑर्डर एंड जीरो ऑर्डर, देन स्यूडो ऑर्डर. अब मैं इन तीनों की बात करूंगी. व्हाट आर फ्रैक्शनल ऑर्डर, जीरो ऑर्डर एंड स्यूडो ऑर्डर. ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रैक्शनल ऑर्डर. As it is indicated by the name, जो order होगा that will be in fraction. Order will be in fractions, not a whole number. कैसे? मेरे पास example है CH3CHO. This is acetaldehyde. और acetaldehyde जब breakdown करता है, it will give methane प्लस कार्बन मोनोऑक्साइड, राइट. तो देखकर तो ये लग रहा है दैट इट विल बी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, बट एक्चुअली दिस रिएक्शन डजंट डिपेंड अपॉन 1 मोल, इट डिपेंड्स अपॉन 3/2 मोल्स. दैट इज ऑर्डर क्या है, 3/2 और 1.5. दिस इज द मीनिंग ऑफ फ्रैक्शनल ऑर्डर, क्योंकि एक्सपेरिमेंटली देखने पर यह लगता है कि ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो है, इट इज फर्स्ट ऑर्डर, बट इट इज नॉट फर्स्ट ऑर्डर, इट इज मोर देन फर्स्ट ऑर्डर एंड इट इज इन फ्रैक्शन. ओके, लेट अस कंसीडर वन मोर एग्जांपल, फॉर्मेशन ऑफ HBr, H2Br2, और ये बन गया 2HBr. अब देखिए लॉ ऑफ मास एक्शन तो यही बोलेगा कि ये रहा H2, ये रहा Br2, एक मोल यहां पे, एक मोल यहां पे. बट एक्चुअली व्हेन इट वाज फाइंड आउट एक्सपेरिमेंटली, तो ऑर्डर क्या रहा, यहां 1 रहेगा और यहां रहता है हाफ, ब्रोमीन का हाफ मोल यूज होता है एक्सपेरिमेंटली. तो ऑर्डर क्या रहा, 1+1/2, इट विल बी 3/2 और 1.5. अगेन दिस इज फ्रैक्शनल ऑर्डर. Then there is one more example, CoCl2. When it breaks,
gives carbon monoxide plus chlorine. And also, इसका rate of reaction देखने में again it is 1, but it is COCl2 raised to power 3 by 2. इसका 1.5 moles use होते हैं. तो order क्या आया? 3 by 2 और equal to 1.5. It is not whole number, it is in fractions. राइट सबने नोट कर लिया होगा, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं. अब ये था फ्रैक्शनल ऑर्डर. ओके नाउ लेट अस टॉक अबाउट जीरो ऑर्डर. नाउ व्हाट इज जीरो ऑर्डर? जीरो ऑर्डर रिएक्शंस, देखिए देर आर सर्टेन रिएक्शंस इन विच रेट ऑफ रिएक्शन इज इंडिपेंडेंट ऑफ कंसेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. इट डिपेंड अपॉन सम अदर फैक्टर. कंसेंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करेगा, ये किसी और फैक्टर पे डिपेंड करेगा. ठीक है, तो इन जीरो ऑर्डर रिएक्शंस रेट ऑफ रिएक्शन डज नॉट डिपेंड अपॉन concentration of reactants, it depend upon some other factors other than concentration. अब ये other factors कौन कौन से हो सकते हैं? For example, decomposition of ammonia. Let's find out. ये रहा अमोनिया. जब हम अमोनिया की डिकम्पोजिशन करते हैं, इट विल बी डिकम्पोज्ड इनटू नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन. ठीक है, प्लेटिनम 1130 केल्विन टेम्परेचर. आपको पता है अमोनिया की फॉर्मेशन जो है दैट इज अ रिवर्सिबल प्रोसेस. यहां अमोनिया है, देखने में क्या लग रहा है? रेट किसके बराबर होगा? के इंटू अमोनिया रेज टू पावर 2. No. ये अमोनिया की कंसेंट्रेशन पे डिपेंड करता ही नहीं, रेट होगा के इनटू कंसेंट्रेशन अमोनिया रेज टू पावर 0. एक्चुअली इट डिपेंड्स अपॉन प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट प्लेटिनम. प्लेटिनम नहीं होगा तो ये केमिकल रिएक्शन जो है ये प्रोसीड नहीं होगी. क्लियर बात? तो किस फैक्टर पे डिपेंड किया? इट डिपेंड अपॉन कैटलिस्ट. तो इट्स नॉट ऑलवेज कि रिएक्शन जो है वो कैटलिस्ट पे ही डिपेंड करेगी. लेट अस कंसीडर वन मोर एग्जांपल. H2 प्लस Cl2, ये बन गया 2HCl. देखने में क्या लग रहा है? रेट विल बी इक्वल टू K इंटू H2 इंटू Cl2 और ये 1+1 ऑर्डर क्या हो जाएगा? 2. नो, ये इस पर डिपेंड नहीं करता. ये रेट ऑफ रिएक्शन किसके बराबर होगा? के कंसेंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन 0, क्लोरीन 0. तो रेट ऑर्डर 0. ठीक है, यहां पे भी देयरफॉर ऑर्डर विल बी 0. तो यहां पे डिपेंडेंस किसके ऊपर है? डिपेंड्स अपॉन सनलाइट एच न्यू. तो ये दिस रिएक्शन दिस इज नोन एज फोटोकेमिकल रिएक्शन. सारे के सारे रिएक्टेंट रहें लेकिन अगर फोटोन ऑफ लाइट प्रेजेंट नहीं होगा दिस रिएक्शन विल नॉट बी कैरिड आउट. तो सच टाइप ऑफ रिएक्शंस व्हिच डजंट डिपेंड अपॉन कंसेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स दे डिपेंड अपॉन सम अदर फैक्टर. और वो अदर फैक्टर क्या है? इसमें कैटलिस्ट है और इसमें क्या है? पार्टिकल ऑफ लाइट. अब जैसे एक और एग्जाम्पल आप यहां पे कोड कर सकते हैं, दैट इज ऑफ फोटोसिंथेसिस. तीसरा एग्जाम्पल आप फोटोसिंथेसिस का दे सकते हो. आपको एग्जाम्पल आता है, पूछा जाता है गिवन एग्जाम्पल ऑफ जीरो ऑर्डर रिएक्शन, तो आप ये लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं एंड फोटोसिंथेसिस. मैं पीछे लिख के आई हूं जब हमने फैक्टर्स के बारे में बात की थी. तो ये था जीरो ऑर्डर, फ्रैक्शनल और जीरो. अब हमारे पास आया एक और, दैट इज स्यूडो ऑर्डर रिएक्शन. ओके, स्यूडो, स्यूडो का मतलब होता है फॉल्स.
स्यूडो ऑर्डर रिएक्शन. स्यूडो मीन्स फॉल्स. कुछ एक रिएक्शंस ऐसी होती हैं विच सीम्स टू बी ऑफ हायर ऑर्डर. देखने में लगता है कि वो सेकेंड ऑर्डर की हैं, बट निकलती वो लोअर ऑर्डर की हैं, क्योंकि उन दोनों में से एक की कंसंट्रेशन जो है दैट इज टेकन इन एक्सेस. द रिएक्शंस विच आर नॉट ट्रूली ऑफ फर्स्ट ऑर्डर, ये फर्स्ट ऑर्डर की होती नहीं है, बट एट सर्टन कंडीशंस दीज टर्न आउट टू बी ऑफ फर्स्ट ऑर्डर. कुछ कंडीशंस ऐसी आ जाती हैं दैट दे टर्न आउट टू बी ऑफ फर्स्ट ऑर्डर. ओके, हम एग्जाम्पल ले लेते हैं. हाइड्रोलिसिस ऑफ एन एस्टर, दिस इज एन एस्टर CH3COOC2H5. हमें इसकी हाइड्रोलिसिस करनी है और ये बन जाएगा आफ्टर हाइड्रोलिसिस. एस्टर को अगर तोड़ा जाए तो इट विल गिव एसिड एंड अल्कोहल. तो ये बन जाएगा CH3COOH प्लस C2H5OH. ठीक है, आपको पता है एस्टर ऐसे होता है OC2H5. मैंने यहां से तोड़ा OH इधर और H इधर, तो ये बन गया यहां पे एसिड एंड एल्कोहल. राइट, अब देखने में क्या लग रहा है कि रेट क्या आएगा K इंटू CH3COOC2H5 एस्टर इंटू कंसेंट्रेशन ऑफ वॉटर. इट सीम्स टू बी ऑफ सेकेंड ऑर्डर. राइट, देखने में लग रहा है सेकेंड ऑर्डर. कब, जब देखने में क्या, ये है ही सेकेंड ऑर्डर, लेकिन कब, जब इन दोनों की कंसेंट्रेशन जो है वो बिल्कुल बैलेंस्ड है. ठीक, इफ यहां पे ऑर्डर हो गया सेकेंड एट बैलेंस्ड कंसेंट्रेशन ऑफ वॉटर. वॉटर की कंसेंट्रेशन हमने बैलेंस ली है, बिल्कुल नॉर्मल ली है. इफ कंसेंट्रेशन ऑफ वॉटर इज टेकन इन एक्सेस, जब हम वॉटर एक्सेस में ले लेते हैं तो रेट किसके बराबर होगा, इट विल डिपेंड ओनली अपॉन कंसेंट्रेशन ऑफ एस्टर. तो ऑर्डर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर. तो स्यूडोकेमिकल रिएक्शंस क्या हुई, ये फर्स्ट ऑर्डर की होती नहीं है, बट अंडर सर्टेन कंडीशंस दे एक्सप्रेस देयर फर्स्ट ऑर्डर. जब ये नॉर्मल कंसेंट्रेशन है तो इट इज ऑफ सेकेंड ऑर्डर, बट इफ कंसेंट्रेशन ऑफ वॉटर इट इज टेकन इन एक्सेस, जब हमने वॉटर को एक्सेस में ले लिया, यहां नहीं लिया, जब बाद में हमने कंसिडर किया CH3COOC2H5 प्लस वॉटर, ये बना CH3COOH प्लस C2H5OH. तो यहां पे हमने नॉर्मल इनकी वैल्यू ली, दिस इज लिक्विड, यहां पे हमने नॉर्मल लिया, तो ऑर्डर कौन सा आया, सेकंड. दोनों कंसीडर होंगे, लेकिन अगर आप वाटर ले लेते हैं एक्सेस में तो रेट किसके बराबर होगा, इट विल डिपेंड अपॉन कंसेंट्रेशन ऑफ ओनली एस्टर. दैट इज व्हाई दीज रिएक्शंस आर नोन एज स्यूडो केमिकल रिएक्शंस. तो हर तरह की ऑर्डर ऑफ रिएक्शंस आपने पता कर लिए. अब हमारा अगला काम है, इन ऑर्डर्स के अंदर अब के की वैल्यू अलग अलग रहेगी, तो वी हैव टू फाइंड आउट द यूनिट्स ऑफ रेट कांस्टेंट. तो आज के लेक्चर में बस हम इतना ही करेंगे. ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के बारे में हमने बात की, वेरियस टाइप्स ऑफ ऑर्डर्स के बारे में हमने बात की. नाउ हाउ टू कैलक्यूलेट unit of rate constant for different orders, we will do it in our upcoming video. Tab tak stay home, stay safe and study karte rahein.